हेलो एवरीवन। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ब्रेक थ्रू के बारे में। एक रिसर्च किया गया है आईआईएससी और जेएनसीएसआर के साइंटिस्ट के द्वारा। एक हीट इंजन को डिजाइन किया गया जिसका नाम क्या है, माइक्रो हीट इंजन, जिसका एफिशिएंसी बहुत ही ज्यादा है, 95% है। और एक मेजर ब्रेक थ्रू है, ये साइंस की दुनिया में एक मेजर ब्रेक थ्रू है। मतलब कि जो हीट इंजन है उसका एफिशिएंसी बहुत ज्यादा है, 95% है। तो इसके बारे में आप जाकर के डिटेल में देख सकते हो। जो आईआईएससी का जो ऑफिशियल साइट है वहां पे जाकर के विजिट करके पूरा डॉक्यूमेंट को आप पढ़ सकते हो।